हेलो मैम। हाँ। क्या नाम है आपका? कुसुम। कुसुम। कहाँ से आई हैं? नरेता से। ये कहाँ पे पड़ता है मैम? जगह पानपुर बगल में। चक्रपानपुर। अच्छा। क्या दिक्कत हो रहा है आपको? पता नहीं। कमर से लेके पैर हाँ। तक दर्द होता है हाँ। आपको। ये दिक्कत कब से है मैम आपको? ये 20 दिन से हो रहा है, 20-25 दिन से। 20 दिन से। हमारे यहाँ आपका चौथा ट्रीटमेंट है। दूसरा। आराम है कि नहीं आराम है? आराम है। आराम है। अच्छा ठीक है, लीजिए। बड़े ठीक है मैम, इस पे लेटिए आप। इस पे लेट जाइए। पेट के वाला लेट जाइए। पेट के वाला लेट जाइए। हाथ पीछे करिए मैम। बिल्कुल ढीला रखिए मैम। छोड़िए। बस। एक बार और। सांस लीजिए। छोड़िए। बस। सांस लीजिए मैम। छोड़िए। एक बार और। लेके छोड़िए। करवट हो जाइए मैम हमारी साइड। इस साइड करवट हो जाइए। और आगे जाइए। और बस। नीचे वाला पैर सीधा करिए मैम। इसको मोड़ लीजिए। इसको यहाँ पकड़िए। इसको नीचे वाला पैर सीधा करिए। इसको अच्छे से पकड़ लीजिए मैम। छोड़िए। तो साइड करो मेरे में। इसे जल्दी जल्दी धीरे धीरे यार। इसको पकड़ लीजिए। सांस लीजिए मैम। छोड़िए। बस। सीधा हो जाइए मैम। हल्का सा गर्दन करिए, बस। इसको इधर रखिए। इधर रखिए। इसको इधर। और ऊपर आ जाइए मैम। और ऊपर आइए। देखिएगा तो चलो। इसको बिल्कुल ढीला रखिएगा मैम, ठीक है। इसको ढीला रखिए ढीला। बस। और नीचे जाइए मैम। गर्दन उठाइए मैम। इसको हाँ। अब दूर से बनाइए। अब दूर से ठीक है। बिल्कुल ढीला रखिए मैम। करवट लेके बैठ जाइए। करवट लेके बैठिए। बैठ जाइए। हाथ इस तरफ पड़े, इधर से नहीं। बिल्कुल ढीला रखिए मैम, ठीक है।
नीचे करिए इसको। सांस लीजिए, छोड़िए, ढीला रखिए, ढीला रखिए। ठीक, इसको ढीला रखिए। इसको ढीला रखिए। और इधर और इधर इसको इसको ढीला रखिए। हाथ नीचे करिए। थोड़ा टहलिए ना। बताइए ना कैसा लग रहा है? सही